हेलो फ्रेंड्स, व्हाट्सअप। आई होप यू आर डूइंग वेल। मैं राहुल जोशी, जोशी लाइब्रेरी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज अपने जो रेलवे की डी ग्रुप की जो वैकेंसी निकली हुई है उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। उसके बारे में कुछ स्टूडेंट्स को कुछ थोड़े से मिथ है, कुछ गलत फहमियां हो रखी है, तो उसके बारे में थोड़ी सी मैं चर्चा करूंगा पहले तो। उसके बाद अपने आगे बात करेंगे। कुछ आपको इन्फॉर्मेशन भी देनी है रेलवे एग्जाम के लिए कि मैं भी एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, तो उसके बारे में पहले बाद में बात करेंगे। पहले ये कि स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि बी ग्रुप की वैकेंसी है और बहुत ही नॉर्मल वैकेंसी है, सिलेबस भी इजीली आएगा और इजीली हम इस एग्जाम को क्लियर कर लेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। अगर आपको ये 60,000 वैकेंसी दिख रही है तो ये सभी को दिख रही है फ्रेंड्स। तो इसमें फॉर्म भी बहुत अधिक क्वांटिटी में जो है इसके अंदर फॉर्म भी फिल होंगे। उसी तरह से इसमें कंपटीशन होगा और एग्जाम का लेवल, एग्जाम डी ग्रुप का है लेकिन लेवल अच्छा रहने वाला है। इसी के लिए मैंने आपके ये वीडियो बनाई और ये न्यूज़पेपर के अंदर आया, क्योंकि ये मैं पहले भी बताना चाह रहा था। कुछ कोचिंग के स्टूडेंट से भी मिला था, कोचिंग भी देखी थी, तो वहां भी यही सजेस्ट किया जा रहा है सबको कि हाँ, रेलवे डी ग्रुप का एग्जाम है, इजी एग्जाम आएगा, ज्यादा टफ नहीं आएगा। तो मैं आप सबको ये कहना चाह रहा हूँ कि एग्जाम का लेवल बिल्कुल कम होगा, लेकिन इतना कम नहीं होगा कि आप बिल्कुल इसको लाइटली ले लें, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई होगा। क्योंकि 60,000 वैकेंसी है, तो इसके लिए सभी इस फॉर्म को भरेंगे और सभी जो एलिजिबल कैंडिडेट है, और इसका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो भी बहुत कम रखी गई है, 10th 12th रखी गई है। तो इसलिए आपको क्या है कि इस एग्जाम को लाइटली ना लेके अच्छे से पढ़ो। कोचिंगों में भी यही कहा जा रहा है कि एग्जाम का लेवल मतलब लो आएगा, तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ कि जो एग्जाम का सिलेबस है और जो एग्जाम का लेवल है, अगर उससे अपने एक या दो स्टेप आगे चलकर तैयारी करें तो पॉसिबल यही है कि अपने सिलेक्शन के चांस श्योर हो जाते हैं। अगर कोई चीज की अपने हाई लेवल की तैयारी करें तो क्या है कि लो लेवल की वैकेंसी आराम से अपने हाथ में आ जाती है। तो आप जितनी तैयारी करोगे और आप ये सोचोगे उतना ही हमें गेन हो जाए, तो ये नॉट पॉसिबल है। कभी भी देख लेना, आप 100% तैयारी करके जाते हो तो आपके एग्जाम में 90% या 85% ही नंबर आते हैं। अगर आप 85% तैयारी करते हो तो आपके 70 नंबर आएंगे। तो जिस तरह से आप अगर इस डी ग्रुप के एग्जाम के लेवल की ही तैयारी करोगे तो सिलेक्शन बहुत मुश्किल हो जाएगा आपका फ्रेंड्स। इसलिए आप थोड़ी हाई लेवल की तैयारी करो, जब इसके अंदर आपका सिलेक्शन श्योर होगा। और ये इतनी हाई लेवल की हाई क्वांटिटी में वैकेंसी निकली है, तो इसमें आप जॉब बहुत आसानी से पा सकते हो, थोड़ी सी सही दिशा में और सही गाइडेंस के साथ और अच्छे से मेहनत की जाए। तो इसी तरह से इसमें न्यूज़पेपर में आया था, तो आपको इससे और क्लियर हो जाएगा कि जो मैं बातें बोल रहा हूँ बिल्कुल कहीं ना कहीं इससे इन बातों में सच्चाई। देखिए, जो राजस्थान पत्रिका है उसका न्यूज़पेपर है, उसके अंदर ये न्यूज आई हुई है कि ग्रुप डी भर्ती के लिए भी देनी होगी कंप्यूटर की कठिन परीक्षा। इसीलिए मैंने आपको ये वीडियो बनाई है, सिर्फ इसीलिए कि कई स्टूडेंट्स इसको लाइटली ले रहे हैं। तो ये जो न्यूज़पेपर के अंदर आया है, इसके अंदर क्या आया है इसके बारे में देखते हैं थोड़ा सा। इसके अंदर ये डी ग्रुप के बारे में सारी चीज दी हुई है, किस तरह का पेपर है, क्या आएगा। जो रेलवे बोर्ड की तरफ से पत्रिका को अपडेट की गई है, जो पत्रिका ने न्यूज़पेपर के अंदर दिया है। इसमें देखिए फ्रेंड्स, ये लिखा हुआ है कि पदों पे अभ्यर्थियों को भारी भरकम सवाल होंगे। यानी पेपर का लेवल, जो डी ग्रुप का लेवल है वो थोड़ा सा हाई रहने की इसमें बात कही गई है। भारी भरकम सवाल होंगे। शैक्षणिक योग्यता 10वीं रखी गई है, लेकिन जो लेवल है उन्होंने ऊपर रखा है। कंप्यूटर पर आधारित परीक्षा होगी। ये सिलेबस है फ्रेंड्स, जो आप सबको पता है। तर्क शक्ति, भौतिक, रसायन, अर्थशास्त्र, राजनीतिक से जुड़े सवाल होंगे। इसी अपडेट्स में आपको एक चीज और बता रहा हूँ कि मैं लाइव टेस्ट शुरू करने जा रहा हूँ। अब वो मॉर्निंग या तो अर्ली मॉर्निंग या लेट नाइट, जब भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। जितने ज्यादा स्टूडेंट जिस टाइम के लिए अवेलेबल होंगे, यानी फ्री हो पाएंगे। वैसे तो आपको हर टाइम इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको होना चाहिए, लेकिन फिर भी किसी की कोई कंडीशन होती है, वो नहीं फ्री हो पाता, तो आपकी सुविधा के लिए आप जब भी फ्री हो, या तो अर्ली मॉर्निंग या लेट नाइट, तो उस टाइम बताओ। उस टाइम मैं एक लाइव टेस्ट रखूंगा वीक में 2 दिन। बाकी जो डेज होंगे उसके अंदर मैं आपको इसका स्टडी मटेरियल या जो भी कुछ टॉपिक का एक्सप्लेन करना होगा, या अच्छे से कोई चीज आप जो कमेंट में लिखोगे वो क्लियर करनी होगी, वो आपको मैं बताऊंगा उसमें। तो ये चीज भी मैं आपको बताना चाह रहा था कि लाइव टेस्ट शुरू होंगे, वो जो वीक में 2 दिन होंगे, उसकी मैं अपडेट जल्दी से जल्दी आपको दे दूंगा। कब से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, उसका जो मैटर है वो। तो अभी पहले इसकी बात कर लेते हैं। इसमें जो लास्ट 62,960 डी ग्रुप के पद है इसके अंदर, और आवेदन तिथि 31 मार्च तक है। इसके अंदर एक चीज और है फ्रेंड्स, 35 किलो भार उठाकर दौड़ लगानी होगी। यानी आपने एग्जाम पास किया, उसके बाद क्या दक्षता परीक्षा होगी, उसके अंदर आपको 35 किलो भार है वो उठाकर दौड़ लगानी होगी। ये चीज भी है फ्रेंड्स। इसमें देखो, जो मेल के साथ है वो फीमेल कैंडिडेट को भी ये परीक्षा देनी होगी। इसके अंदर क्या नेगेटिव मार्किंग है वो होती है, वो भी एक फैक्टर करता है सिलेक्शन के लिए कि आप कितने क्वेश्चन, आपकी एक्यूरेसी कैसी है, और आपका जो
क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का तरीका क्या है, किस तरह से कर रहे हो आप, किस तरह से ऑप्शन को काट के कर रहे हो। एक तरीका होता है फ्रेंड्स जो मैं आपको जैसे अपने एग्जाम देंगे उसमें बताऊंगा, आपको लाइव टेस्ट देंगे कि ऑप्शन से काट के भी कई बार क्या होता है क्वेश्चन सही हो जाता है, कि अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा और 2 ऑप्शन आ रहे होते हैं तो उनको काट के उस हिसाब से भी क्वेश्चन सही होते हैं। तो वो भी आपको जब लाइव टेस्ट देंगे, आगे सीरीज इसको शुरू करेंगे तब देखेंगे। इसमें 100 सवाल के लिए 90 मिनट होंगे, इनमें 4 विकल्प होंगे, ये आप सबको पता है। इसमें थोड़ी सी आगे और न्यूज देखते हैं क्या है। ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने आपको बात बोली थी कि आपको अगर 60,000 वैकेंसी दिख रही है तो सभी को दिख रही है। इसमें न्यूज़पेपर में दिया हुआ है कि रिकॉर्ड आवेदन का अनुमान, यानी आज तक कभी भी इंडिया के अंदर इतने फॉर्म फिल नहीं हुए जितने इस भर्ती के अंदर फॉर्म फिल होंगे। तो बिल्कुल भी मेरी यही सजेशन थी सबको, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई थी कि इस एग्जाम को लाइट ना लें, और जो ये लेवल है एग्जाम का, इसी लेवल की तैयारी करके आप एग्जाम में ना जाएं। इससे 1 या 2 स्टेप ऊपर तैयारी करें जिससे आपका सिलेक्शन है वो श्योर हो। तो इसमें बताया गया, देखिए इसमें जो 18,000 पदों पे तो ये स्टेशन मास्टर, ट्रैफिक अप्रेंटिस, वरिष्ठ लिपिक की जो भर्ती है, और 62,000 से जो डी ग्रुप की भर्ती है इसमें बताया हुआ है। ये सारी चीजें इसके अंदर दी हुई है। तो ये देखिए आलोक मिश्र, अध्यक्ष रेलवे बोर्ड भर्ती अजमेर की तरफ से ये नोटिफिकेशन न्यूज़पेपर के अंदर आया है। अब बात आती है जो लाइव टेस्ट है वो कैसे होंगे। लाइव टेस्ट के लिए मैं आपको लाइव रखूंगा, उसके अंदर आपके कमेंट के अंदर आप अपने जो क्वेश्चन के आंसर देना, उसके बाद जो आंसर है मैं या तो उसी दिन या अगले दिन उसके आंसर, जिस टेस्ट के टेस्ट नंबर होंगे उसके टेस्ट के मैं आपको आंसर प्रोवाइड करूंगा। प्लस इसके अंदर जो भी रेलवे का सिलेबस है उससे रिलेटेड हर रोज कुछ ना कुछ क्वेश्चन देखेंगे, जो टॉपिक क्लियर नहीं हो उस टॉपिक को क्लियर करेंगे डिटेल में। तो लेवल की तैयारी करेंगे अच्छे से, जिससे कि सिलेक्शन हो पाए आप सबका और आप जॉब को प्राप्त कर लो। तो ये चीज थी फ्रेंड्स। तो आज से अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, और जो भी इसकी अपडेट होगी लाइव टेस्ट की और जो भी मटेरियल की, मैं जल्दी से जल्दी 1-2 दिनों के अंदर एक नई वीडियो बना के उसके अंदर अपडेट कर दूंगा कि टेस्ट का टाइमिंग क्या होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप पे डिपेंड करता है, जितने ज्यादा स्टूडेंट इस चीज के लिए मतलब सुविधा होगी कि भी हाँ अर्ली मॉर्निंग करें या अर्ली नाइट करें, तो आप कमेंट के अंदर लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा भी आपको रेलवे से संबंधित कुछ भी या एजुकेशनल कोई भी एग्जाम से, क्योंकि मेरी करंट अफेयर्स की सीरीज भी चल रही है, केवीएस के जो एफिशिएंसी का टेस्ट है उसकी सीरीज भी चल रही है, मतलब जो भी एग्जाम उससे रिलेटेड कहीं ना कहीं एजुकेशन से रिलेटेड हर एग्जाम के लिए जितना मेरे एक्सपर्ट, मेरे गुरुजन के से मैं राय लेके या जो मुझे नॉलेज है, मेरा एक्सपीरियंस है, वो सारा मैं शेयर करता हूँ। तो आप इस चैनल से जुड़े रहे, कहीं ना कहीं आपको इस चैनल से जो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपको इसमें प्रॉफिट मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये चीज थी, आगे की वीडियो फिर मैं जो अपडेट होगी वो आपको दे दूंगा। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा फ्रेंड्स, और जो भी आपके क्वेरी हो किसी भी एग्जाम से रिलेटेड वो कमेंट में आप बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।